हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। ठंड बहुत ज़्यादा है। काफ़ी दिनों के बाद आज मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। तो ठंड से बचने के लिए आज मैं आपको एक देसी आयुर्वेदिक नुस्खा बताने जा रहा हूँ जो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इस कड़कड़ाती ठंड में आप वो नुस्खा आजमा के अपनी बॉडी, अपने शरीर, अपने ब्लड को गर्म कर सकते हैं, अपनी मांसपेशियों को मजबूत बना सकते हैं, अपनी ब्लॉकेज को ख़त्म कर सकते हैं और ठंड के कारण जो आपका खून जम गया है उसको दोबारा चला सकते हैं, गर्म कर सकते हैं। तो ये देसी नुस्खा जो मैं खुद भी यूज़ करता हूँ ठंड से बचने के लिए, आपको बताने जा रहा हूँ। हो सके तो आप ये जो चीज़ें आयुर्वेदिक चीज़ें हैं जो हमें घर में ही मिल जाती है। पहली आयुर्वेदिक चीज़ है लौंग, जिसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। जो नसों को मजबूत करता है, ब्लॉकेज को ख़त्म करता है, मुंह की बदबू को ख़त्म करता है, हमारी पाचन क्रिया को ठीक रखता है और एंटीऑक्सीडेंट है, एंटीवायरल है। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा है हमारी सेहत के लिए, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो दूसरी आयुर्वेदिक चीज़ है हरी इलायची। इसके भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये खांसी जुकाम के लिए अच्छी है, गले को साफ रखती है और पाचन क्रिया को दुरुस्त करती है और ये हमारे बीपी को भी नॉर्मल रखती है। तीसरी चीज़ है काली इलायची, जो हम ज़्यादातर मसालों में यूज़ करते हैं। काली इलायची के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये हमारी पाचन क्रिया को ठीक करती है, भूख को बढ़ाती है और स्किन प्रॉब्लम है जो हमारी, उसमें भी ये लाभदायक है। और ये हार्ट की प्रॉब्लम को भी ठीक करती है, हमारे हार्ट को मजबूत बनाती है, साफ़ रखती है और लीवर के पे जो फैट चढ़ी होती है उसको भी ये साफ़ करती है। तो ये पेशाब करने में भी सहायक है। जिसको पेशाब रुक रुक के आता है उसके लिए भी अच्छी है। ये सभी हमारी जो अंदर की कोशिकाएं हैं, जो हमारी नसें हैं, उनको खोल देती है और गर्म होने के कारण इसके बहुत ज़्यादा फायदे हैं। चौथा है अदरक। अदरक जो एक एंटीबायोटिक दवाई की तरह काम करता है हमारे शरीर में। इससे गले की खराश ठीक होती है, खांसी जुकाम में फ़ायदा मिलता है और ये इन्फेक्शन को ख़त्म करता है, हमारी पाचन क्रिया को सुधारता है, हमारे बीपी को नॉर्मल रखता है। अदरक के बहुत सारे फ़ायदे हैं, इसलिए आप अदरक भी यूज़ कर सकते हैं। पांचवी चीज़ है तुलसी, जो एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक दवाई है जिससे 100 बीमारियां ठीक होती है। तुलसी वैसे हमारे हर घर में होती है ज़्यादातर। तो तुलसी के अगर पत्ते भी आप 2 या 4 सुबह रोज़ खाली पेट खाएंगे तो उससे 100 बीमारियां ठीक होती हैं। तुलसी सर्दी जुकाम, खांसी, पाचन क्रिया, ब्लड को साफ़ करती है, स्किन प्रॉब्लम को ठीक करती है और आँखों की रोशनी को बढ़ाती है और हमारे लीवर को साफ़ रखती है, कैंसर को रोकती है। तुलसी के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, इसलिए आप चाय में तुलसी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। दोस्तों, जो मैंने आपको 5 आयुर्वेदिक चीज़ें बताई हैं जिनकी आप चाय बनाकर पी सकते हैं और आपको ठंड से तो ये बचाएंगी ही, आपकी बहुत सारी बीमारियां भी दूर करेंगी। तो इनकी मात्रा भी आपने नॉर्मल रखनी है। जैसे जो लौंग है पहला, वो आप 2 या 4 लौंग ले सकते हैं। अदरक है, ये आप एक छोटा टुकड़ा ले सकते हैं नॉर्मल। तो छोटी इलायची 2 से 4 पीस ले सकते हैं, बड़ी इलायची 1 या 2 ले सकते हैं और तुलसी के आप 4 से 5 पत्ते डाल सकते हैं। तो इनकी चाय बनाकर पीजिए और ठंड से बचिए और अपने खांसी जुकाम, इन्फेक्शन और अपनी मांसपेशियों को मजबूत बनाइए, काफ़ी बीमारियों से बचिए। तो ये नुस्खा आपको कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट करके, लाइक करके बता सकते हैं और मेरे YouTube चैनल नीटू मिंटू जिम को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि मैं आपके साथ जुड़ा रहूं और आपको बहुत सारे सेहत के अच्छे नुस्खे बता सकूं। आप सब दोस्तों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।